करेंगे छिंदवाड़ा से आ रही बड़ी खबर की, जहां कफ सिरप मामले में एक और मौत हो गई है। देखिए, नागपुर में इलाज के दौरान एक बच्ची ने दम तोड़ दिया। 18 महीने की बच्ची की किडनी फेल होने से मौत हो गई। छिंदवाड़ा में मृत बच्चों की संख्या 15 हो चुकी है। प्रदेश की बात करें, यानी कि पूरे एमपी की बात करें, तो देखिए अब तक कुल बच्चों की संख्या जिनकी मौत हो गई है वो 18 हो चुकी है। यानी कि संख्या में इजाफा हुआ है। पहले 15, फिर 17, फिर 18। अब कुल मिलाकर जो मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत का आंकड़ा है, यानी कि जिन बच्चों की किडनी फेल हुई हो, दोनों किडनी फेल हो गई, जिसके बाद बच्चों की मौत हुई हो, वो आंकड़ा अब 18 के पास पहुंच चुका है। तो छिंदवाड़ा में मृत बच्चों की जो संख्या है वो 15 है। प्रदेश की बात करें तो कुल संख्या 18 हो चुकी है। यानी कि बच्चों की 18 बच्चे ऐसे हैं जिनकी दोनों किडनियां फेल हो गई और उसके बाद इन बच्चों की मौत हो गई। हालांकि इस पूरे मामले में देखिए प्रशासन का, राज्य सरकार का एक्शन देखने को मिल रहा है। लगातार निलंबन की कार्रवाई जारी है। और ज्यादा जानकारी साझा करेंगे संवाददाता महेश चांडक हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। महेश, पहले 11 बताया जा रहा था, फिर 15, फिर 17, अब 18 हो चुका है। 18 ऐसे बच्चे जिनकी दोनों किडनी फेल होने से मौत हो गई। महेश, क्या अपडेट है फिलहाल इस मामले को लेकर? तामिया की रहने वाली एक छोटी बच्ची धावी, जो कि कुल 18 माह की थी, और वो उसकी किडनी फेल होने के कारण, जिसका इलाज भी डॉक्टर प्रवीण सोनी ने किया था, इलाज के दौर वो नागपुर में भर्ती थी, और उसको देर रात जो है उसको मृत घोषित कर दिया गया। तो इस तरह से अब छिंदवाड़ा में, प्रॉपर छिंदवाड़ा जिले के 15 बच्चियों की मौत हो गई है, और जो कि किडनी फेल होने से हुई है, और 2 बैतूल के, एक पांडुरना का। इस तरह से मिला करके अब टोटल 18 बच्चे की जो है ये किडनी फेल होने के कारण हुई है। बाकी प्रदेश के अन्य भी जगह इस तरह के मामले अब सामने आ रहे हैं, क्योंकि अब कहीं ना कहीं ये जो कफ सिरप था, यही बच्चों की जानलेवा साबित हुआ है। और कहीं इसी के कारण ही जो है हर जगह से जैसी स्थिति बन रही है वो यही बन रही है। और कहीं ना कहीं ये बहुत चिंता का विषय है प्रदेश सरकार के लिए भी, और सभी जिले के लोगों के लिए, कि ताकि अब इस बात के लिए कितना जल्दी वो अपने इलाज करा सकें, क्योंकि कहीं ना कहीं ये मौतों का आंकड़ा लगातार बढ़ते जा रहा है। जो कफ सिरप था, यही बच्चों की जानलेवा साबित हुआ है, और कहीं इसी के कारण ही जो है हर जगह से जैसी स्थिति बन रही है वो यही बन रही है। और कहीं ना कहीं ये बहुत चिंता का विषय है प्रदेश सरकार के लिए भी, और सभी जिले के लोगों के लिए, कि ताकि अब इस बात के लिए कितना जल्दी वो अपने इलाज करा सकें, क्योंकि कहीं ना कहीं ये मौतों का आंकड़ा लगातार बढ़ते जा रहा है। बिल्कुल महेश, अभी देखना ये बाकी है, या फिर ये मौतें 18 ही होती है, फिर आंकड़ा बढ़ भी सकता है। फिलहाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी साझा करने के लिए।